हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हो आप सब लोग। और मैं लेके आई हूँ एक न्यू क्लीनिंग वीडियो। ये रेड किटकैट बार है और ये एक लॉन्ग बार है जो ब्रोक हो गई थी। ये दो टुकड़े हैं, एक लॉन्ग बार है, दो टुकड़ों में कन्वर्ट हो गई है। ये ट्रायंगल है, ब्लैक ट्रायंगल है, ब्लैक ही बार है और ब्लैक ही किटकैट है और रेड ग्रूव्स हैं। और ये क्यूब, रेड कलर के क्यूब है। ये भी रेड है, ये भी रेड है और ये ब्लैक है, ये वाला। तो आज हम करेंगे इनकी क्लीनिंग और कल आएगी इनकी क्रंच वीडियो। चलो क्लीनिंग स्टार्ट करते हैं। ये देखो प्रॉपर रेड है, ये बिल्कुल रेड दिख रहा होगा आपको। ये बहुत ही लॉन्ग मैंने बार मंगवाई थी जिसके 3 टुकड़े हो गए थे, तो मैंने 2 ही टुकड़े लिए। तीसरा टुकड़ा मैंने नहीं लिया क्योंकि फिर बहुत ज़्यादा हो जाएगा, इस बाउल में भी नहीं आएगा। ये ट्रायंगल है, ये रेड ग्रूव्स है और ये क्यूब हैं। थोड़े ब्रोकन है, बाकी ये प्रॉपर क्यूब ऐसे ही आए थे। ये भी रेड है और ये ब्लैक है, तो ब्लैक और रेड का कॉम्बिनेशन है। चलिए क्लीनिंग स्टार्ट करते हैं। मैं सोच रही हूँ इसकी, तब तक मैं किसी और को क्लीन करती हूँ, लेयर निकल जाएगी। मैं किसी और चीज़ को क्लीन कर लेती हूँ। ग्रूव्स बहुत सॉफ्ट होते हैं, पहले मैं ग्रूव्स को ही क्लीन करती हूँ। वाइट ग्रूव्स तो बहुत ही क्रंची और सॉफ्ट होते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं। मैंने वाइट आइटम मंगवाया था ग्रूव्स में, तो पहले तो वो बहुत कम मिला मुझे। मेरा पार्सल ओपन मिला था मुझे, उसमें से निकल गया था शायद, या तो गिर गया होगा या फिर किसी ने ओपन करके देखा होगा, मैं नहीं जानती। पार्सल मुझे ओपन मिला था, उसमें मुझे ग्रूव्स नहीं मिले। वाइट ग्रूव्स मुझे एक ही पीस मिला था और रेड के शायद 3 टुकड़े थे और ब्लैक, हाँ ब्लैक भी 3 पीस थे। मतलब कम था, 1 kg मंगवाया था, 1 kg के अकॉर्डिंग कम था। ये मैंने लॉन्ग बार मंगवाई थी, बहुत अच्छी लग रही थी। वीडियो में देखने के बाद मेरा मन था कि मैं भी मंगवाऊँ, मैंने मंगवाई, फिर ये पार्सल में ब्रोकन हो गई, 3 लेयर में टूट गई। जिसकी लेयर निकल गई है, ये क्लीन है बिल्कुल। बाकी मेरा मन था कि मैं पूरी को ही सेमी वेट करके क्रंच वीडियो बनाऊं, बाकी इसकी लेयर निकल गई। मैं लेयर निकालना नहीं चाहती थी, लॉन्ग बार को ऐसे ही क्रंच करना चाहती थी, पर अब निकल गई, क्या करें। किसी का कमेंट आया था मेरे पास कि बिग सेलेस्टोन, वाइट सेलेस्टोन का क्रंच करो, तो ये मैंने सोचा नहीं था कि मुझे सेलेस्टोन मंगाना पड़ेगा। किसी का ऐसा कमेंट भी आएगा। बाकी आपने मेरे माइंड में ये बात डाल दी है कि मुझे सेलेस्टोन मंगाना चाहिए, वो भी बिग वाला। तो मैं पूरी कोशिश करूँगी कि मैं बिग सेलेस्टोन का ऑर्डर दे पाऊँ। जब भी मैं ऑर्डर दूँगी मैं आपको ज़रूर बता दूँगी वीडियो में। आपने मुझे कमेंट किया था, मैंने उसे देखा है और मैं आपका नाम, मुझे आई थिंक याद नहीं है कि आपका क्या नाम था, बाकी मैंने उसको देख लिया है और मैं अभी आपका नाम भूल चुकी हूँ, मुझे याद नहीं है, पर मैं जल्दी ही मंगा लूँगी सेलेस्टोन। ये प्रॉपर रेड है, रेड मैंने देखा है लेकिन ऐसा रेड नहीं, वो थोड़ा सा कम रेड होता है, लेकिन ये तो पूरी तरीके से रेड है। ये देखो, ये किटकैट भी पूरी तरीके से बिल्कुल रेड है। और हाँ, मैं एक चीज़ और बता दूँ आपको, मुझे स्लेट आइटम पसंद है। स्लेट आइटम का जो पेस्ट बनता है, पेस्ट वगैरह मुझे पसंद नहीं है, इसलिए मैं, किसी का मेरे पास कमेंट आया था कि दी पेस्ट स्लेट पेंसिल के साथ लो, अच्छा वीडियो बनेगा या फिर अच्छा लगेगा, लेकिन मैं पेस्ट नहीं खा पाऊँगी, मुझे नहीं है पसंद।
मुझे नकुमट बिल्कुल पसंद नहीं है, फिर भी मैंने ट्राई किया था कि मैं नकुमट का टेस्ट देखूं कैसा होता है खा के। इच्छा नहीं हुई, मेरे मुंह तक जाके मैंने वापस रख दिया, मुझसे नहीं खाया गया। मुझे स्लेट आइटम पसंद है, मैं स्लेट आइटम ही खा पाऊँगी, मैं ज़बरदस्ती नहीं खा सकती। हाँ, मैं ये नहीं कहती कि मैं बिल्कुल नहीं खाऊँगी, क्या पता भविष्य में मुझे पेस्ट अच्छा लगे, क्या पता मैं खा पाऊँ, कभी ट्राई करूँगी। बाकी हाल फ़िलहाल मुझे नहीं अच्छा लगता तो मैं नहीं खा पाऊँगी। बाकी मैं आगे ट्राई करने की कोशिश करूँगी, ज़रूर करूँगी ट्राई, टेस्ट करके भी मैं कुछ यूनिक कर पाऊँ। बाकी हाल फ़िलहाल तो मुझे पेस्ट बिल्कुल पसंद नहीं है, मैं नहीं खा पाऊँगी, इसलिए सॉरी। किसी का कमेंट आया था मेरे पास कि पेस्ट, स्लेट पेंसिल विद पेस्ट वीडियो बनाओ, तो सॉरी नहीं बना पाऊँगी अभी फ़िलहाल। समय के साथ धीरे धीरे मुझे पेस्ट अगर अच्छा लगने लग गया, या फिर मैं कोशिश करूँगी ट्राई करने की, मुझे अच्छा लगा तो मैं ज़रूर बनाऊँगी। बाकी हाल फ़िलहाल मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। तो इतने अच्छे अच्छे कमेंट करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू आप लोगों का, बहुत बहुत धन्यवाद। सब लोगों ने मुझे इतना प्यार दिया, इतना सपोर्ट दिया, उसके लिए थैंक यू सो मच। ये देखो कितनी सारी लेयर निकल गई हैं छोटी छोटी, ये पता नहीं किस, हाँ ये ग्रुप्स का है। ये भी प्रॉपर ब्लैक है, ट्रायंगल बहुत छोटा है, ये शायद टाइनी वाला ट्रायंगल है। अगर आप लोगों को पता हो तो मैं आप लोगों से पूछ रही हूँ कि क्ले पॉट वगैरह कहाँ से लूँ, कौन सी जगह से लूँ जो ज़्यादा बेटर रहेगा कि ब्रोकन ना हो, कि मैं मंगवाऊँ और वो ब्रोकन निकले। एक दो अगर ब्रोकन हो जाते हैं तो चल जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर पूरा ही पार्सल अगर ब्रोकन हो जाता है, पूरी ही चीज़ें ब्रोकन हो जाती हैं, तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है। तो आप लोग मुझे कमेंट में बताना कि मैं कौन सा जगह से क्ले पॉट ऑर्डर करूँ। फ़िलहाल जो क्ले पॉट का मुझे मेरा आने वाला है उसको देखूँगी मैं वो कैसा आता है। बाकी आगे मैं जो ऑर्डर करूँगी वो आप मुझे बताना कि मैं कहाँ से करूँ। क्यूब की भी लेयर निकल गई, ये नॉर्मल वाले क्यूब है। आज एक क्लीनिंग वीडियो आएगा आपके पास, और शाम तक क्रंच वीडियो भी कोशिश करूँगी डालने की। वुडन जो किटकैट क्लीन की थी उसकी शाम को वीडियो आ जाएगी, और ये वाला जो आइटम है इसकी कल सुबह आएगी। मैं कोशिश करूँगी पूरी पूरी कि सुबह ही डाल पाऊँ। ये क्लियर निकल गया है बार का, मैंने पानी में बार को डाला था लेकिन बाहर क्या निकला मुझे नहीं पता। कौन सी बार है पता ही नहीं चल रहा, क्योंकि तीन तीन लेयर निकल चुकी हैं। कोई देख के कह ही नहीं सकता कि वो बार का टुकड़ा था। लेयर निकलने के बाद तो चिप्स बन जाते हैं। बहुत ज़्यादा हार्ड है ये वाला। आई थिंक सब हो गया है क्लीन। और ये देखो ये पूरा आइटम मैंने क्लीन कर लिया है, और सुबह इसकी वीडियो आएगी। अगर क्लीनिंग वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। और मैं एक छोटा सा क्रंच तो करके जाऊँगी, आपको पता ही है मैं क्लीनिंग वीडियो में क्रंच करती हूँ। ये वाइट
बाहर का टुकड़ा है। बाय बाय।